अस्सलाम वालेकुम वीवर, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल ऐसे है टेक्निकल वर्क है। दोस्तों आज आपको बताएंगे एक जूसर मशीन की अगर ये फूल गरारी इसकी ख़राब हो जाए तो आपने कैसे रिप्लेस करनी है। घर बैठे आप खुद इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं, इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। दोस्तों आपने एक स्क्रू ड्राइवर लेना है और एक प्लास लेना है। इसके जो फूल है इसके धंधे के ऊपर आपने इसको उल्टी साइड पे आपने हिट करना है। जहाँ पे टाइट होती है चूड़ी उस तरफ आपने हिट करना है ताकि ये ओपन हो जाए। इसकी चूड़ी अक्सर मैं वीडियो में बताया आपको, इसकी चूड़ी जो है वो उल्टी होती है। ये यहाँ पे ये खुलती है, समझें कि वहाँ पे ये बंद होती है, तो इसलिए हमने इन्हें इसको उल्टी तरफ घुमाना है। एक स्क्रू ड्राइवर और प्लायर की मदद से हिट करेंगे तो इंशाल्लाह ये खुल जाएगी। और फिर इसको हम न्यू गरारी इसकी सेम बाज़ार से लाएंगे और सेम यही तरीका यही चीज़ जो है इसी साइज़ की ला के हमने इसके अंदर डालनी है। तो कैसे डालनी है, अगर आपकी गरारी जूसर मशीन ब्लेंडर मशीन ख़राब हो जाए तो कैसे आप रिप्लेस कर सकते हैं, आप इस वीडियो में देखें। जो भाई चैनल पे नए, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि मज़ीद ऐसी वीडियो आप भाइयों को मिलती रहे। दोस्तों हम 15-20 सेट हिट इस तरह से करेंगे ताकि ये ओपन हो जाए आराम से। तो आप देख सकते हैं ये ओपन हो चुकी है। इस तरह से ये आपने इसकी जो फूल गरारी है वो हमने निकाल ली है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपने इस तरह से सेम यही साइज़ आपने मार्केट से लाना है और इसको उल्टे तरीके से घुमाना है और ये खुद टाइट हो जाएगी। बाकी जब चलती है दोस्तों खुद बहुत मजबूत हो जाती है। तो हमने आप देखें इस तरफ उल्टी साइड पे हमने इसको घुमाया है तो ये अपनी जगह पे जो जूसर मशीन है ये बैठ चुकी है। इसका जो गरारी अपनी जगह पे लग चुकी है। अब दोस्तों ये हम इसके ऊपर लगा के इसको आपको चेक कराते हैं। तो इंशाल्लाह यही तरीका, अगर आप जूसर मशीन घर पे ख़राब हो जाती है, इसका फूल खोलने का तरीका आपको मैंने शेयर किया है। सेम यही तरीका आप करके इसको आप चला सकते हैं, दोबारा इसका फूल गरारी डाल सकते हैं। बहुत सिंपल आसान तरीका है दोस्तों। अगर आप इस काम को दुश्वारी समझते हैं तो मेरी यूट्यूब चैनल पे जाएं, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल वीडियो मिलेगी, मुकम्मल आपको मालूमात मिलेगी। मेरे चैनल पे बहुत सी मालूमाती वीडियो हैं दोस्तों। जो भाई चैनल पे नए, चैनल सब्सक्राइब करते जाएँ, बेल आइकन दबाते जाएँ ताकि मज़ीद ऐसी वीडियो आप भाइयों को मिलती रहें। तो दोस्तों जिन भाइयों को शौक़ है वो वीडियो लाजमी पूरा देखा करें ताकि मज़ीद वीडियो मिले आपको। इसी के साथ आप दोस्तों से इजाज़त मांगेंगे। आपको फूल गरारी डालने का तरीका बताया है। अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों।